अभी दोस्तों गाड़ी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी गाड़ी को एयर बियर निकाल दिए ले हैं। अभी गाड़ी स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखो गाड़ी का पोजीशन देखो, समझ में आ जाएगा आपका। ये देखो गाड़ी का पूरा सिस्टम पूरा एकदम खलास समझ जाने का। अब इसको सिस्टम में लाएंगे, सिस्टम में भाई। ओके भाई, ये देखो पूरा फुल सिस्टम में लाएंगे भाई। अभी गाड़ी स्टार्ट कर दिए हैं भाई। अभी सब एयर ओवर चढ़ा के चेक करेंगे। गाड़ी स्टार्ट हो गया। 1 साल का गाड़ी खड़ा था, अभी ये स्टार्ट हो गया है। अभी एयर ओवर चढ़ा रहे हैं, चेक करेंगे चढ़ा के।